तो चिकन दे दो। दे शादी बोला खा के जाओ आया नहीं, किसी और चक्कर में आया वाला ये चपाती दे फरज वाप चपाती दे चपाती दे फरज वाप चपाती दे ये भाई को दे दो नहीं अभी किधर है आपको तो 400-500 करो। कितनी लगा दी? 3 हो गई, 4 है ना, 3 कर देती 3 ले लो यार। 100 वाला है, 40 वाला है, 70 वाला है। अब ये पार्सल को यार होता हम नहीं, एक तो मिल जाता, हम नहीं देते अपनी तरफ से, कोई देगा तो देंगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। क्या रहे आप? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। क्या नाम भाईजान? शाहिद। शाहिद भाई, आप बिरयानी कितने की सेल कर रहे हैं? सेल 200 की है, 250 की है, सादी बिरयानी 120 की है, 150 की। सही। इसमें कौन कौन सी होती है आपकी बिरयानी? चिकन बिरयानी होता है, बीफ बिरयानी होता है। बीफ बिरयानी भी होती है आपको? बीफ होता है जुम्मे को, जुम्मे वाले दिन। अच्छा, एड्रेस क्या है आपका?
एड्रेस ये टेक्सटाइल प्लाजा है, न्यू प्लाज मार्केट के सामने। सही है। और टाइमिंग क्या होगी वैसे? टाइमिंग जो है सुबह 11 से लेके शाम को 4, साढ़े 4, 5 बजे तक। सही है। जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। घणा जवाब भाई गए ना 200।